हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज का नुस्खा है सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, दोनों के लिए। यानी कि एक ही नुस्खा दोनों में काम करेगा। सूखी खांसी आप जानते ही हैं, मरीज़ खांस खांस के लाल हो जाता है मुंह और निकलता कुछ नहीं, हाँफ जाता है, उसे सूखी खांसी कहते हैं। और बलगम वाली इससे डिफर होती है, अलग होती है। उसके अंदर खांसते वक्त फेफड़ों में घर घर की आवाज़ आती है। कई बार बलगम निकलता भी है थोड़ा बहुत, लेकिन बहुत ज़्यादा खांसी करने के बाद निकलता है। और बलगम नहीं निकलता है तब तक वो खांसी ठीक नहीं होती है। खांसी से आगे फिर फेफड़ों में इन्फेक्शन होने का डर रहता है। इसलिए बलगम वाली हो चाहे सूखी खांसी हो, जल्दी से जल्दी ठीक कर लेना चाहिए। नुस्खा इस प्रकार है। सौंठ घर में लाकर कूट लें और आधा चम्मच कांच की कटोरी में डाल दें। उसके अंदर 4 काली मिर्च कूट कर मिक्स कर दें। काली मिर्च मोटी मोटी कूट लें और उस कटोरी के अंदर 4 चम्मच खांड, जो देसी खांड होती है, वो मिक्स करके इस मिश्रण को तैयार रखें। और अब छोटा फ्राई पैन लें या छोटी कढ़ाई, छोटा बिल्कुल 2 चम्मच घी डालना है उसमें और बिल्कुल धीमी आंच पर गैस को सिम रखते हुए घी को पकाना है। जब घी पकने लग जाए तो उसके झाग मर जाते हैं और उसका रंग भी हल्का सा चेंज हो जाता है। उस घी को तुरंत उस कटोरी में जिसमें हमने खांड और सौंठ और काली मिर्च का मिश्रण लिया है उसमें उल्ट दें। उलट कर ढक कर छोड़ दें। जब ठंडा हो जाए, यानी फ्रिज में नहीं रखना है, रूम टेम्परेचर पे, नॉर्मल टेम्परेचर पे रखना है। जब नॉर्मल ठंडा हो जाए तो उसको चम्मच की सहायता से खाना है। धीरे धीरे स्वाद लेकर गले में लगती जाए और फेफड़ों में जाकर वो बलगम को पतला करके निकालने की ताकत रखता है। ये आप सोचेंगे घी का क्या मतलब है, घी से तो खांसी बढ़ती है। लेकिन इस तरीके से नुस्खा बनाते हैं तो कोई खांसी बढ़ती नहीं है, बल्कि ठीक हो जाती है। हाँ, इसको खाने का टाइम आप सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन इसे खाने के बाद कम से कम आधा घंटा तक कुछ भी ठंडी चीज़ें, खट्टी चीज़ें ना खाएं, घी, मिठाइयाँ वगैरह ना खाएं, क्योंकि उसके बाद फिर खांसी बिगड़ जाने का डर रहता है। दिन में 2 बार ऐसा करें। और ये है सर्दियों के लिए। अगर आप गर्मियों में बनाते हो, यानी आपको गर्मियों में खांसी है, तो काली मिर्च 4 की जगह 2 कर दें और सूखी सौंठ उतनी ही ठीक है। आप जितना खा सकते हैं आराम से इस खांड को खाइए और जो बच जाए तो फिर अगले टाइम पर थोड़ी सी गर्म करके किसी तवे पर, गर्म तवे पर रख कर गर्म करके पिघला कर उसको और खा सकते हैं। और इसको ज़्यादा इकट्ठा ना बनाएं, हो सके तो ताज़ा ही बनाएं और ताज़ा ही खाएं। ऐसा 4-5 दिन, 1 हफ्ता के अंदर अगर खांसी नहीं ठीक होती है तो डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें, क्योंकि हो सकता है फेफड़ों में कोई गंभीर बीमारी हो और कोई इन्फेक्शन हो। धन्यवाद।